الغيث والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون صدق الله العظيم. محترم حضرات سامعین کرام حاضرین مسجد عزیزوں اور بزرگوں یہ قرآن مقدس کے چوتھے پارے کی سورہ آل عمران کی پاکیزہ نورانی مبارک باعظمت مطہر آیتیں ہیں. دعا کیجئے اللہ تعالیٰ ان مقدس آیات کی روشنی میں صحیح اور سچی بات عرض کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان تمام آیات میں تذکرہ ہے غزوہ احد کا اور درمیان میں اللہ تعالیٰ نے جو چیز میدان جنگ میں اور دنیا کی زندگی میں کامیابی میں رکاوٹ ہے اس کو دور کرنے کا حکم دیا. اور وہ کیا چیز ہے؟ یعنی اللہ کی نافرمانی سے بچو. چنانچہ اس سے پہلے کی آیت میں اللہ نے حکم دیا ہے ایمان والو سود نہ کھاؤ. کئی گناہ بڑھا چڑھا کر ہر گناہ سے بچنا ضروری ہے کامیابی کے لیے، مگر سود بہت بڑا گناہ ہے. یہ ایسا گناہ ہے جس گناہ کے کرنے پر اللہ تعالیٰ نے خود جنگ کا اعلان کیا ہے کہ جو سود لینا نہیں چھوڑے گا اللہ اس کے رسول کی طرف سے جنگ کا اعلان ہے. تو اللہ اس کے رسول جس سے جنگ کا اعلان کریں اس کی کامیابی کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اللہ سے ڈرو، سود لینے سے نافرمانی سے بچو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. تم یہ سمجھ رہے ہو تمہاری کامیابی سود کے لینے میں ہے، تمہاری کاروباری ترقی سود لینے میں ہے، یہ غلط ہے. ایسا نہیں، تمہاری کامیابی اللہ سے ڈر کر سود کے چھوڑ دینے میں ہے، نافرمانیوں کو چھوڑنے میں ہے. پھر فرما وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ، اور جہنم سے بچو جو تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے. لیکن اگر تم نے سود نہ چھوڑا، سود لینا، تو جو جہنم کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے اس جہنم میں تمہیں داخل ہونا پڑے گا. دنیا میں بھی تباہی ہے اور مرنے کے بعد بھی تباہی اور بربادی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا معراج کی رات میں کچھ لوگوں کے پیٹ ہیں بہت بڑے بڑے،
जैसे कोठरी, जैसे बड़ा सा कमरा और उसमें सांप और बिच्छू नजर आ रहे हैं। पूछा, ये कौन लोग हैं? कहा, ये आपकी उम्मत के सूद खाने वाले लोग। तो आखिरत में भी नाकामी है, मजीद ये कि जहन्नम में आदमी को दाखिल किया जाएगा। हालांकि सूद लेना कुफ्र नहीं है, हराम है, बहुत बड़ा गुनाह है, बड़ी सख्त वईद है, लेकिन कुफ्र नहीं है। लेकिन कोई आदमी अगर सूद को हलाल समझ के लेता है तो फिर ये सूद का लेना क्या हो जाएगा? हराम तो पहले से है। अगर वो ले रहा है और हलाल समझ रहा है, करो कोई अर्ज नहीं, तो अल्लाह की हराम करदा चीज को जब वो हलाल समझेगा तो क्या हो जाएगा? वो काफिर हो जाएगा। और काफिर का ठिकाना जहन्नम है। उद्दत लिल काफिरीन, फरमाया अल्लाह ताला के रास्ते में जो लोग निकले हैं उनकी कामयाबी के लिए और पूरी दुनिया की जिंदगी में और कब्र वाली जिंदगी में और हश्र वाली जिंदगी में कामयाबी के लिए दूसरी शर्त क्या है? वातीउल्लाह वर रसूल, अल्लाह उसके रसूल का कहना मानो। 100% जो आदमी कहना मानेगा कामयाबी उसके कदम चूमेगी। दुनिया मिटाना चाहेगी, मिटाने वाले मिट जाएंगे मगर वो सलामत रहेगा। हर तरफ से अल्लाह की मदद आएगी, वहमो गुमान भी नहीं होगा, वहाँ से अल्लाह की मदद आएगी। सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन ने कुरान की आयात पर मुकम्मल अमल किया था, उनकी ज़िंदगी में हर तरफ कामयाबी ही कामयाबी है। और यहाँ तक कि तादाद थोड़ी है, बेसर व सामान है, मगर फिर भी अल्लाह की मदद आती है और गालिब हो जाते। यानी वहमो गुमान नहीं है कैसे कामयाबी आती है। वो हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु का ज़माना था, ये सिद्दीक़ अकबर का ज़माना नहीं है, न फारूक आज़म का है, न उस्मान गनी का है, न अली मुर्तज़ा का है। हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु का ज़माना, दौर खिलाफत, और अफ्रीका में जंग हो रही। उस जंग के दौरान मुसलमानों ने अपनी छावनी बनाने के लिए एक जगह का इंतखाब किया, वो जंगल था। मगर वहाँ के लोग सहाबा की सीरत, किरदार, अमानतदारी, दयानतदारी, अल्लाह के बंदों की खिदमत, बड़ों का एहतराम, छोटों पर शफ़क़त, ये सब देख के इतना मुतासिर हो चुके थे कि उन्होंने मशवरतन कहा कि यहाँ आप छावनी न बनाइए, ये जगह बिल्कुल मुनासिब नहीं है, इसलिए कि यहाँ पर सांप और बिच्छू, दरिंदे, भेड़िए, शेर और चीते, मूदी जानवर यहाँ हैं। हम नहीं चाहते कि आपको कोई तकलीफ पहुँचे। दुश्मन गैर ईमान वाला वो चाहता है ये मोमिन बाकी रहे। अगर दुश्मन है वाकई तो क्या चाहेगा? दुश्मन खुद ही तबाह हो जाए, हमें लड़ना ना पड़े। मगर वो चाहते हैं, ये कैसे दुश्मन थे कि दुश्मन भी चाहता था ये सलामत रहें, ये बाकी रहें, अदियतों से बच जाएं। तो कहा कि ये मुनासिब इसलिए नहीं, यहाँ दरिंदे हैं, मूदी जानवर हैं। तो उन्होंने कहा, भाई तुमने नसीहत की हमें, हमारी खैरख्वाही और भलाई के लिए तुमने ये मशवरा दिया, ये तुम्हारा मशवरा तुमने दिया है और हमें तुम्हारी भलाई पर और तुम्हारे मशवरे पे कोई शक नहीं है, तुमने अपना फ़र्ज अदा कर दिया, लेकिन रहेंगे हम यहीं। नासे तेरी जहमत का बहुत शुक्रिया, लेकिन दीवाना समझ बूझ के दीवाना बनाए, तुम्हारी नसीहत का, भलाई का, हमदर्दी का शुक्रिया, मगर रहेंगे क्यों? हम अल्लाह से डरते हैं और जो अल्लाह से डरता है उसके दिल में किसी का डर नहीं रहता। जब प्याले में दूध भर दिया आपने, उसके बाद उसमें और डाल दीजिए 50 ग्राम
तो प्याला तो भर चुका है, अब इसमें इसकी गुंजाइश नहीं है। जब अल्लाह के खौफ से दिल भरा हुआ हो तो उसमें किसी के डर और खौफ और हैबत की कोई गुंजाइश नहीं है। और जो अल्लाह ताला से डरता है तो कायनात की हर चीज़ उससे डरती है, अल्लाह वाले हैं। इनको अगर तकलीफ पहुंचाई तो क्या होगा, अल्लाह नाराज हो जाएगा। हर चीज़ डरती है और हर चीज़ उनकी खिदमत करना अपने लिए सआदत समझती है। चुनाचे यही हुआ, उन्होंने एक तकरीर की। लश्कर के जो सरदार थे उनका नाम था अकबा इब्ने नाफे, और तकरीर जो उन्होंने की वो कहाँ की, जंगल में। और वहाँ जो तकरीर की वो इंसानों के सामने नहीं थी, न जिनों के सामने, बल्कि जंगल के जानवरों के सामने, कीड़े मकोड़ों के सामने, दरिंदों के सामने। और तकरीर भी किस जबान में थी, हिंदी में ना, अरबी में तकरीर। अगर हम अरबी में तकरीर करेंगे तो आप नहीं समझेंगे, वो अरबी में तकरीर कर रहे हैं जानवरों के सामने। और सारे जानवरों ने उनकी तकरीर को सुना और समझा और उस पर अमल किया। वो तकरीर क्या थी, अय्यतुहल हशरात वस्सिबा नानु अस्हाबु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक घंटे की तकरीर नहीं थी, हैं ना, आधे घंटे की, चंद जुमले थे बस, मगर उनमें तासीर कितनी गजब की थी और किस कदर बला की थी। बात जो दिल से निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती। पर तो नहीं होते उसके, मगर उड़ने की ताकत उसमें होती। जो बात दिल से निकलती है डायरेक्ट दिल पे असर करती है, चाहे वो इंसान हो या जानवर हो। अल्लाह सुनवाता है, बंदा थोड़ी सुनवाता। अल्लाह जिसको चाहे सुनवा दे, जिसको चाहे समझा दे, अल्लाह जिसको चाहे बुलवा दे। जबान बोलती है, हाथ तो बोलता नहीं, पैर तो बोलता नहीं, जिस्म का टुकड़ा है। जबान बोलती वो भी जिस्म का एक टुकड़ा है, गोश्त का एक टुकड़ा है। अल्लाह चाहे तो हाथ से बुलवा दे और पैर से बुलवा दे, और अल्लाह कयामत के दिन ऐसा करके दिखाएगा भी। क्या करेगा, क्या करके दिखाएगा, हाथ पैर को बुलवा देगा। हाथ पैर आजा, इंसान की जिस्म के आजा वो गवाही देंगे, जबान बंद कर देगा खुदा। اليوم نختم على افواههم وتكلمنا بايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون। आज हम तुम्हारे मुंह पर मोहर लगाए देते हैं। मोहर लगाने का मतलब, कोई पेपर था जिस पे मोहर लगा दी जाए। मोहर लगाने का मतलब जबान में बोल, जबान बोल नहीं सकेगी आज, इतनी मोटी हो जाएगी जबान, मुंह बंद हो जाएगा। जब हरकत नहीं करेगी तो बोलेगा कैसे। और हाथ पैरों से अल्लाह गवाही लेगा, और हाथ पैर बोलेंगे, फिर अल्लाह उस मोहर को हटा देगा तो वो अपने हाथ पैरों से कहेगा, लिम शहीद तुम अलैना, तुम हमारे हाथ पैर हो, हमने तुम हमारे खिलाफ क्यों बोले। कालू अंतकन अल्लाह लदी अंतक कुल शई, वो कहेंगे हम क्यों ना बोलते, हमें उस मालिक ने बोलना सिखाया जिसने हर चीज़ को बोलना सिखाया। तो जो अल्लाह ताला जबान के अलावा आधा को बुलवा सकता है, वो अपने बंदों की बात जिसको चाहे सुना दे और जिसको चाहे समझा दे। उन्होंने क्या तकरीर में कहा, अय्यतुल हशरात वस्सिबा नानु अस्हाबु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरहलू अन्ना फइन्ना नाज़िलून लौ वजदनाहु क़त्लना। तर्जुमा, अय्युहल हशरात, हशरात कहते हैं जमीन पर रेंगने वाले कीड़े, सिबा कहते हैं फाड़ खाने वाले जानवर, ऐ जमीन पर रेंगने वाले कीड़ों और फाड़ खाने वाले जानवरों, सुनो, नहनु अस्हाबु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम लोग आम लोग नहीं है, अरे गैरे लोग नहीं है,
हम सब गुलाम हैं, सहाबी हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहां से चले जाओ फरहलु अन्ना रहलत कहते हैं, कहते उनकी रहलत हो गई, वफात हो गई, इंतकाल हो गया, इसीलिए लफ्ज अरबी में आता रहलत हो गई। रहल के माने, रहलत के माने हैं कूच कर जाना। कूच करने का मतलब एक जगह से दूसरी जगह चला जाना। उनकी रहलत हो गई, इंतकाल, इंतकाल के माने मुंतकिल होना, एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट हो जाना। आदमी जब मर जाता है तो दुनिया के बजाय बरज़ख में शिफ्ट हो जाता है, इसलिए कहते हैं इंतकाल हो गया। रहलत हो गई यानी वो आदमी इस दुनिया से दूसरी दुनिया की तरफ कूच कर गया। फरहलू के माने कह रहे हैं, अरे जंगल के दरिंदों और अरे कीड़े मकोड़ो सुनो, हम अल्लाह के नबी के सहाबा हैं, फरहलू अन्ना हमारे पास से तुम चले जाओ, यहाँ से कहीं और कूच कर जाओ। फ़इन्ना नाज़िलून यहाँ पर हम ठहरेंगे, यहाँ हम क़याम करेंगे, इसलिए हम पहले से तुम्हें वार्निंग दे रहे हैं भाई खाली कर दो, हमारे लिए खाली कर दो, कहीं और, अल्लाह की ज़मीन बहुत बड़ी, कहीं और चले जाओ। और देखो इस ऐलान के बाद अगर मुझे कोई दिखा तो उसको जिंदा नहीं छोड़ी, लव वजद ना हो बाद कतल ना, इसके बाद अगर कोई मुझे नजर आया उसे कत्ल कर देगी। तो दुनिया ने क्या देखा, इस तकरीर का असर, जो मशवरा देने आए थे उन्होंने देखा कि शेर और चीते और दरिंदे और भालू और सांप और बिच्छू और कीड़े और मकोड़े मुदी जानवर सब चले जा रहे हैं, नजरें झुकाए हुए। काहे के लिए, अल्लाह के नबी के सहाबा ने कहा तुम जाओ हम यहाँ रहेंगे। तो उन्होंने अल्लाह ताला के पैगंबर के सहाबा का कहना क्यों माना, इसलिए कि सहाबा ने अल्लाह उसके रसूल का जब कहना माना तो कायनात की हर चीज ने उनका कहना माना। जैसा अमल वैसा बदला, जैसा अमल वैसे ही बदला। उन्होंने अल्लाह उसके रसूल का कहना माना तो दुनिया ने उनका कहना माना। हम लोग अल्लाह उसके रसूल का कहना नहीं मानते हैं तो नतीजा क्या है, हम लोगों के बीवी बच्चे भी हमारे कहे काबू में नहीं है और समझ में नहीं आता, अरे ये कहना नहीं मानता, ये बहुत शरारत करता है, ये कहने के लिए आ रहे हैं। ये देखिए पानी मर कहाँ रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है, गौर कीजिए। आपने किसी की नाफरमानी की तो उन्होंने आपकी नाफरमानी की है। एक बुजुर्ग कहते थे कि अगर मेरा घोड़ा कहना मैं नहीं मानता और मेरी बकरी अगर कभी कहना नहीं मानती, मैं समझ जाता हूं इसकी औकात नहीं थी, यकीनन तूने कहीं अल्लाह की नाफरमानी की, तुमसे अल्लाह की नाफरमानी हुई। फौरन माफी मांगते अल्लाह ताला से। तो कामयाबी काहे से है, गुनाहों से बचने से है। कामयाबी काहे में, अल्लाह उसके रसूल का 100% कहना मानने से है। अगर कहना मान लिया जाए तो दुनिया भी कामयाब, कब्र वाली जिंदगी में भी कामयाबी, हजर में भी कामयाबी। और ऐसे अल्लाह की मदद आती है कि आदमी सोच भी नहीं सकता। ये दरिंदों का चला जाना, जंगल का खाली हो जाना, ये सोच सकता है कोई, कि तो कहानी है, तो किस्सा है, ये तो अफसाना, अफसाना नहीं ये वाकया है, अफसाना और कहानी जिसको गढ़ा जाए, और वाकये का मतलब जो दुनिया में हुआ हो, तो ये अफसाना नहीं है, कहानी नहीं है, ये वाकया और हकीकत है। इसी दुनिया में पेश आया और किस जमाने में पेश आया, अरे बोलो भूल गए, हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में पेश आया। और कहाँ वाकया पेश आया, अमरीका में ना, अफ्रीका के जंगल का वाकया। कोई एक वाकया थोड़ी सहाबा का है, एक अकलौते सहाबी लश्कर के साथ जा रहे थे, इत्तिफाक से पीछे रह गए, और उनका मामला ये था
कि लोग सामान उनके ऊपर लाद देते थे, जैसे पहने हुए कंबल ओढ़े हुए हैं और अबा कबा पहने हुए हैं, अब गर्मी पड़ने लगी तो कबा उतारी, कंबल हुआ, अब रखें कहाँ, उन्हीं के ऊपर लाद दिया। तो अच्छा खासा सामान उनके ऊपर लदा हुआ था। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनको देखा तो आप मुस्कुराए और आपने फरमाया, अंतस सफीना, अरे तुम तो बिल्कुल कश्ती हो गए, नाव बन गए, जैसे नाव पे सामान लदा होता है इतना सामान तुम्हारे ऊपर लदा हुआ। तो उनको कहा जाने लगा सफीना, सफीना माने कश्ती, बहरी जहाज, समंदरी जहाज, तुम तो कश्ती हो गए। अब अल्लाह के नबी ने तो मुस्कुरा के कहा था, मिजाह में फरमाया था, मगर उनका यह नाम हमेशा के लिए पड़ गया और उनको यही नाम अच्छा भी लगता था, इसलिए कि यह नाम किसने दिया है, तेरा गम भी मुझको अजीज है कि यह दी हुई तेरी चीज है, अल्लाह के नबी का दिया हुआ है। किसी को कह दिया आप कश्ती हैं तो खुश होगा, खफा हो जाएगा, और उनसे कहे कश्ती आप सफीना हैं तो खुश हो रहे हैं, क्यों, इस नाम से तो अल्लाह के नबी ने पुकारा है, लिहाजा इसी नाम से हमें पुकारो, दुनिया भूल गई उनका असली नाम क्या है। हजरत अली, उनको हुजूर ने क्या लकब दिया था, अबू तुराब, अबू तुराब के माने मिट्टी के बाप। अब किसी से कहिए मिट्टी के बाप, खुश होगा वो, हजरत अली खुश होते थे। अल्लाह के नबी ने मोहब्बत में मुझे अबू तुराब कहा है, अबू हुरैरा बिल्ली के बाप, कहिए किसी से जरा बिल्ली के बाप हैं आप, खुश होगा। अब उनका असली नाम लोग भूल गए। तो हजरत सफीना जब अपने लश्कर से पीछे रह गए और भटक गए और जंगल में आदमी क्या सोचता है, यहाँ इंसान तो मिलेगा नहीं, यहाँ जानवर ही मिलेंगे, कहीं कोई खा ना जाए, कहीं शेर, कहीं चीता, कहीं कोई दरिंदा ना आ जाए। चुनाचे उन्होंने देखा सामने से शेर चला आ रहा। अब शेर को अगर आदमी देखे तो क्या होगा, बताइए क्या होगा, होश और हवास उसके जाते रहेंगे, खौफजदा हो जाएगा। मगर सफीना पे कोई फर्क ही नहीं पड़ा, वो शेर आ रहा आ रहा है, वो करीब आ गया तो शेर से कह रहे हैं, अना सफीना तो मौला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो मुझे जानते नहीं हो, हम सफीना हैं, हम गुलाम हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। अब शेर ने तो अपनी नजरें झुका ली और दुम हिलाने लगा, रास्ता भूल गए थे, शेर आगे आगे चल रहा, ये पीछे पीछे चल रहे हैं, और जो रास्ता था वहां पे लाके खड़ा हो गया, इनको रास्ता मिल गया और उसके बाद वो वापस चला गया। शेर जिसको जो खा जाता है वही रास्ता बता रहा है, बताइए आप ये अल्लाह की खुली हुई मदद है या नहीं है, जिसका खतरा, जो इतनी खतरनाक चीज, वो मुहाफिज बन गया, रहबर बन गया, रास्ता उसने बता दिया, हिफाजत जिस सफीने की उन्हें मंजूर होती है तो किनारे पर उसे तूफान लाकर छोड़ जाते, तूफान में कश्तियां डूब जाती हैं, मगर जब अल्लाह हिफाजत करना चाहता है तो तूफान उस कश्ती को हिफाजत के साथ किनारे पर पहुंचा देते। शेर और दरिंदा भी क्या करता है, हमला नहीं करता बल्कि रास्ते पे लाके खड़ा कर देता है। ये इनाम दुनिया में मिला सहाबा को, काहे का इनाम था, उन्होंने अल्लाह का कहना माना और अल्लाह के रसूल का कहना माना, और वही काम हम लोग भी कर रहे हैं मगर कहना नहीं मान रहे, हमारे घर वाले, हमारे नौकर, हमारे मुलाजिम हमारा कहना नहीं मान रहे, वजह क्या है, जैसा किया वैसे बदला मिला, हम जो कर रहे हैं वैसे हमारे साथ हो रहा है। अल्लाह ताला इस हकीकत को समझ, अल्लाह ने कुरान में जगह जगह जिक्र किया, वमन युतिल्लाह व रसूलहू फकद फाज फौजन अजीमा, जो अल्लाह का कहना मानेगा, अल्लाह के रसूल का कहना मानेगा, वो कामयाब हो गया, खुली हुई कामयाबी, खुली हुई का मतलब
ऐसी कामयाबी जिसको सबने समझा कि वाकई ये कामयाबी है। सहाबा की कामयाबी ऐसी थी, दुश्मन भी समझ रहे थे, ईसाई मुसलमान हो गया राहिब। और कब मुसलमान हुआ? जब मुसलमानों ने दरिया में घोड़े डाले और एक घोड़ा भी नहीं डूबा, तो उसने कहा इनके साथ खुदा है, खुदा इनसे कौन मुकाबला कर सकता है। अल्लाह यही फरमा रहा है, वअतीउल्लाह वरसूलहू, अल्लाह का कहना मानो और अल्लाह के रसूल का कहना मानो, क्या मिलेगा ऐ अल्लाह? अल्लाह फरमाता लअल्लकुम तुरहमून, ताकि तुम्हारे ऊपर रहम किया जाए। क्या चाहिए? रहम। अल्लाह का रहम जिस पे हो गया उसको सब कुछ मिल गया, कोई चीज बाकी नहीं रही। अल्लाह का रहम कौन कौन चाहता है? अच्छा, तो ये कैसे मिलेगा? खाली तमन्ना से नहीं मिलेगा, कुछ करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? अतीउल्लाह वर रसूल, अल्लाह का कहना मानो, अल्लाह के रसूल का कहना मानो। लअल्लकुम तुरहमून, ताकि तुम्हारे ऊपर रहम किया जाए, उम्मीद है तुम्हारे ऊपर रहम किया जाए। ये कहा अल्लाह ताला ने, अल्लाह ताला हम सब को तौफीक अता फरमाए। अल्लाह फरमाता है वसारिउ इला मग़फिरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्ज़ुहा वस्समावातु वल अर्ज़। अल्लाह का, अल्लाह का कहना मानो, अल्लाह के रसूल का कहना। अब अल्लाह के रसूल जो बात कहते थे वो अपनी मर्जी से तो कहते नहीं थे, जो अल्लाह चाहता था वही तो नबी कहते थे। तो नबी जब वही कहते हैं जो अल्लाह कहता है, तो नबी का कहना मानना हकीकत में अल्लाह का कहना मानना। जब नबी का कहना माना, अल्लाह का कहना मानना है, तो फिर अलग से ये कहने की क्या जरूरत है? अल्लाह का भी कहना मानो। और नहीं समझ में आई बात? नहीं आई? नबी का कहना मानना हकीकत में अल्लाह का कहना मानना है। क्यों? नबी जो बात कहते हैं वो अपनी तरफ से नहीं, वो अल्लाह की कही हुई होती है, लिहाजा ये तो अल्लाह का कहना मानना हुआ। तो फिर अलग से ये कि वो अल्लाह के रसूल का कहना मानो। जगह जगह कुरान में यही अल्लाह का कहना मानो, अल्लाह के रसूल का, अल्लाह का कहना मानो, अल्लाह के रसूल का कहना। अल्लाह का कहना मानने वाला कुरान में जो लिखा है अमल करो, और रसूल जो कुछ कहते हैं वो अल्लाह की मर्जी से हुक्म से कहते हैं, लिहाजा रसूल का कहना भी हकीकत में अल्लाह का कहना। तो कहो अल्लाह का कहना मानो, मगर अल्लाह का, अल्लाह का कहना मानो अल्लाह के, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ अल्लाह ने जो कहा है वो तो वो है जो कुरान में है, लेकिन कुरान पर अल्लाह का जो हुक्म है कुरान में वो आप मान नहीं सकते, उस पर अमल नहीं कर सकते। कब तक? जब तक रसूल तुम्हें बताएंगे नहीं, सिखाएंगे नहीं। लिहाजा ये न समझना कुरान हमारे लिए काफ़ी है, बस हमें हदीस की, नबी के फरमान की ज़रूरत नहीं है। हदीस के बगैर कुरान पर अमल कर ही नहीं सकते, अल्लाह का कहना मान ही नहीं सकते जब तक नबी का कहना नहीं माने। कुरान में क्या हुक्म है? अकीमुस्सलात, नमाज कायम करो। कुरान में इतना ही लिखा है नमाज कायम। कैसे पढ़ोगे नमाज? कई वक्त पढ़ना है? कितनी रकातें पढ़ना है? नियत कैसे बांधना है? रुकू कैसे करना है? सजदा भी करना है आपको, अत्तहियात भी पढ़ना है, सना भी पढ़ना है, तस्बीहात पढ़ना है, अत्तहियात पढ़ना है, ये किसने बताया तुम्हें? अरे बोलो। तो अल्लाह का हुक्म है अकीमुस्सलाह, नमाज कायम करो। आपने देख लिया तर्जुमा, नमाज कायम करो, लेकिन अल्लाह के हुक्म पर अमल नहीं हो पाएगा जब तक नबी जैसे जैसे बताएं नहीं करोगे, नमाज नहीं पढ़ पाओगे। हज के माने इरादा करना। आपने इरादा कर लिया, कह लें हमने, हमारा हज हो गया। ये हज थोड़ी है, हज के महीने हैं, हज का टाइम है, हज की जगहें हैं, हज के अफाल हैं, एहराम है, तवाफ है, सात चक्कर कहाँ से शुरू करो, कहाँ पे ख़त्म करो, सफ़ा मरवा के दरमियान दौड़ो कहाँ से शुरू करो, कहाँ पे ख़त्म करो, एक एक चीज़ अल्लाह के नबी ने बताई। उम्रे का ये मतलब है, हज का ये मतलब है,
इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया जो नबी कहें वो ये ना समझना ये नबी की बात की हमें ज़रूरत नहीं हमारे लिए कुरान काफ़ी है, नहीं अल्लाह का भी कहना मानो अल्लाह के रसूल का भी कहना मानो। अल्लाह ताला फरमाता है वसारिउ इला मग़फिरतिन मिन रब्बिकुम और दौड़ो, क्या करो दौड़ो, दौड़ने का मतलब एहतमाम करो। कुरान में है इदा नूदिया लिस्सलात मिन यौमिल जुमअति फसअउ इला ज़िक्रिल्लाह, जब जुमे की अजान कही जाए तो दौड़ो अल्लाह का जिक्र सुनने के लिए। जिक्र से मुराद है खुतबा, खुतबा जुमे में हो रहा है उसको सुनने के लिए दौड़ो, लेकिन दौड़ने से मुराद दौड़ना बोलो नहीं। क्यों? अगर दौड़ के मस्जिद में आओगे तो क्या होगा, हप जाएंगे आप, सांसें आपकी काबू में नहीं होंगी, कहेंगे मुंह से कुछ और निकलेगा कुछ। बहुत से लोग जब रकात छूटती है तो रकात पाने के लिए दौड़ के आते, होता ऐसा नहीं होता, और ये नहीं समझ रहे दौड़ कहाँ रहे, कोई फील्ड है जिसमें दौड़ रहे हो तुम बताइए, ये कोई मैदान है, कहाँ दौड़ रहे हैं, अल्लाह के घर में दौड़ रहे हैं। तो ये बेअदबी है अगर गवर्नर के वहां आप जाएं और उसके बाद जैसे ही आप देखें गवर्नर को आप दौड़े दौड़ पड़े, जब दौड़ेंगे आप तो जितने गार्ड आर्ड वहां हैं वो सब पकड़ लेंगे आपको, ये क्या कर रहे हो, ये बेअदबी है। अल्लाह जो तमाम हाकिमों से बड़ा हाकिम है उसके दरबार में आप दौड़ रहे हैं। आपने फरमाया सकीना और वकार के साथ आओ, जो रकात मिले उसमें शामिल हो जाओ, जो छूट जाए उसको बाद में पूरा करो, लेकिन दौड़ने की इजाजत। और अल्लाह तो कुरान में कह रहा है दौड़ो। बहुत सारे लोग ऐसे हैं वो कहते हैं बुखारी शरीफ जो है और तिर्मिज़ी अबू दाऊद जो हदीस की किताबें हैं उसके तर्जुमे लिए हुए टहल रहे हैं, वो कह रहे हैं किसी मौलवी से पूछने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट बुखारी देखो और अमल शुरू कर दो। बुखारी में लिखा है इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ो, पढ़ो रफ़ अदैन करो, खाली किताब देख करके आप शुरू कर देंगे। अल्लाह ने क्या किया, कितनी किताबें नाजिल की, 104, 100 छोटी छोटी 4 बड़ी बड़ी, और नबी कितने आए, तो किताबें कितनी होना चाहिए, अरे कितनी होना चाहिए, किताबें कम है नबी दादा। ऐसा तो हुआ नबी आए और किताब नहीं आई, मगर ऐसा कभी नहीं हुआ खाली किताब आई हो साथ में नबी ना हो। काहे के लिए, किताब को समझ नहीं पाओगे खुद से, नबी को समझाए जब तक नहीं समझाएंगे नमाज नहीं पढ़ पाओगे, रोजा नहीं रख पाओगे, ज़कात नहीं दे पाओगे। ऐसे कुरान और हदीस का मतलब बगैर किसी आलिम की रहनुमाई के आप समझ नहीं पाएंगे। समझ में कैसे नहीं पाएंगे, अरे पढ़े लिखे आदमी उर्दू जानते हैं आप, उर्दू में है किताब, इसे क्या होता है। कुरान में लिखा दौड़ो, अब दौड़ो भाई मस्जिद में जाने के लिए दौड़ के जाओ, फिर दौड़ने से मुराद यहां दौड़ना नहीं है, दौड़ने से मुराद है एहतमाम करो खुतबा सुनने का, छूट ना जाए खुतबा। ये नहीं कि अभी तो खुतबा हो रहा होगा चलेंगे इत्मीनान से, अभी तो खुतबा हो रहा होगा, अभी कहाँ जमात खड़ी हो, जब जमात खड़ी हो तब चलेंगे, यही तो लोग करते हैं, अरे यही करते हैं ना। अल्लाह क्या कह रहा है, जुमे की अदान के बाद दौड़ो अल्लाह का जिक्र सुनने के लिए, एहतमाम के साथ जाओ, मतलब कोई दूसरा काम अजान के बाद मत करो। दौड़ने का मतलब बोलो, अरे
जुमे की अदान के बाद कोई दूसरा काम मत करो। खा ले खाना खाए, खाना हराम। चाय पी ले, चाय पीना हराम। सो जाएं, सोना हराम। कोई दीनी किताब पढ़ें घर में लेट के बैठ के, का ये भी हराम, ये भी मनाए। अब सिर्फ एक का फसाऊ इला जिक्रिल्लाह, अल्लाह को जिक्र को सुनने के लिए, खुतबे को सुनने के लिए नमाज में शामिल हो, चलो फौरन फसाऊ। दौड़ने से बुरा दौड़ना नहीं है, एहतमाम करो। इसी तरीके से अल्लाह कुरान की आयत में कह रहा है फसाऊ وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ, दौड़ो अपने परवरदिगार की मगफिरत की तरफ। दौड़ने से मुराद दौड़ना नहीं है, एहतमाम करो। अब कोई और काम नहीं, अपनी मगफिरत का सामान करो। मगफिरत की तरफ दौड़ने का मतलब, मगफिरत कोई मकबरा है जिसकी तरफ दौड़ के जाओ? मगफिरत कोई मस्जिद है? क्या है मगफिरत? मगफिरत के माने अल्लाह का माफ़ कर देना, अल्लाह का बख्श देना। मगफिरत की तरफ दौड़ो। अब ऐसा लग रहा है जैसे मगफिरत कोई मकान है, उसकी तरफ दौड़ के जाओ। मगफिरत की तरफ दौड़ने का मतलब क्या है? जिन कामों से तुम्हारी मगफिरत हो जाए उन कामों को इख्तियार करो, उनका एहतमाम करो। अल्लाह जिन कामों की वजह से हमें माफ़ कर दे वो काम करो। जो मगफिरत के असबाब हैं, जो मगफिरत के ज़राए हैं, उनको इख्तियार करो। इसका मतलब अल्लाह कह रहा है कि मामूली हल्के में ना लेना, मगफिरत मेरी बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ी चीज़। तमाम नेमतों की जान है मगफिरत। अगर मगफिरत हो गई तो कहाँ जाएंगे फिर? जन्नत में। और मगफिरत न हुई, नमाजें बहुत, रोजे बहुत, ज़कात सदक़े नेकियों के ढेर लेके गए, अल्लाह ने भागो यहाँ से, कुछ कबूल नहीं है। मगफिरत न हुई तो कहाँ जाएंगे फिर? जहन्नम। इसीलिए नबी करीम अलैहिस्सलाम से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने पूछा, शब कद्र अगर मिल जाए तो क्या मांगे? तो आपने फरमाया, कहना अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़ाफ़ु अन्ना। अल्लाह आप बहुत माफ़ करने वाले, माफ़ करने को बस हमें माफ़ कर दीजिए, बस बख्श दीजिए हमें। सबसे कीमती चीज़ अल्लाह फरमा, इस कीमती चीज़ को हासिल करने की कोशिश करो। ये 60 साल की ज़िंदगी तो गुजर जाएगी, किराए के मकानों में गुजर जाती है, फुटपाथ पे भी गुजर जाती है, लेकिन जिसके बगैर चारा नहीं, गुजारा नहीं, वो चीज़ हासिल करके रहो। और वो चीज़ जिससे मिलती है उन कामों का एहतमाम करो। और रमज़ान में अल्लाह की तरफ से ऐलान हो रहा था मगफिरत का, हर रात मगफिरत, कदम कदम पे मगफिरत। रमज़ान ख़त्म हुआ, मगफिरत ख़त्म हो गई? नहीं, मगफिरत वाले काम अभी भी हैं। एक आदमी जा रहा है, उसने देखा ये जो शाख है दरख्त की, जो आदमी सवार गुजरता है उसके लग जाती है। कितने लोगों को चोट खा चुके हैं। उसने जाके आरी से उस टहनी को काट दिया। अल्लाह ने उसकी मगफिरत कर दी। क्यों? तुमने मेरे बंदों को अजियत से बचा लिया, ये मगफिरत वाला काम। नमाज पढ़ना, रोजे रखना, जकात देना, हज करना, माँ बाप की इताअत करना, अल्लाह के बंदों की खिदमत करना, दीन के काम करना, दीन के काम करने वालों की खिदमत करना, ये सब क्या है? मगफिरत वाला। मगफिरत की तरफ दौड़ो, मगफिरत वाले काम करो। और काहे की तरफ दौड़ो? रेस करो, रेस। दौड़ने का मतलब रेस करो, एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करो। अजीब बात है, कुरान ने कहा वला ततमन्नु मा फज़लल्लाहु बिही बादकुम अला बाज। अल्लाह ने तुम में से बाज को बाज पर जो फजीलत दी है उसकी तमन्ना ना किया करो।
नहीं समझ में आई बात? अल्लाह ने बात को बात पर फजीलत दी है, उसकी मुकाबला तो करना अलग चीज, रेस करना अलग चीज, उसकी तमन्ना भी ना करो ये मेरे पास होती। अल्लाह कह रहा तमन्ना ना करो, और यहां क्या कह रहा है? दौड़ो, रेस करो, मुकाबला करो। दो बातें हो गई, नहीं हो गई? एक जगह कहा तमन्ना भी ना करो, और एक जगह कहा जा रहा है रेस करो, मुकाबला करो। तो किसी गैर मुकल्लिस से कहो मसला हल करे अहले हदीस। आलिमों की जरूरत है मसाइल के हल करने के लिए। क्या मसला कैसे हल होगा? कहा कि दो तरह की चीजें होती हैं, एक ऐसी चीजें हैं जिनको हासिल करना हमारे बस में है, कुछ चीजें ऐसी जो अल्लाह अपने बंदों को देता है, दूसरा बंदा चाहे जितनी कोशिश करे वो चीज उसे मिल नहीं सकती। किसी को अल्लाह ने काला बना दिया और किसी को अल्लाह ने गोरा बना दिया। अब अपने आप को गोरा बनाना ये आदमी के बस में है ना? क्यों है? बस में है ना? फिर कहा इसकी तमन्ना भी ना करो, बेकार है, फजूल है। किसी को अल्लाह ताला ने आला खानदान में पैदा कर दिया, सैयद, वाकई से असली सैयद। आजकल तो बने बनाए हर चीज डुप्लीकेट, तो सैयद भी डुप्लीकेट। अच्छा, इज्जत होती है, सब जानते हैं अब्बा ये थे और अम्मा ये थी और खानदान ये है, मगर ये बीच में सैयद हो गए, पैसा आ गया तो सैयद हो गए। और पता नहीं अल्लाह के नबी ने फरमा जो जानता हो मेरे बाप फुला नहीं है और फिर भी किसी को अपना बाप कहे तो जन्नत की खुशबू नसीब नहीं होगी। तो इसी तरीके से अल्लाह ने किसी आला खानदान में पैदा कर दिया और किसी को दूसरे खानदान में। अब वो कहता हम इस खानदान में हों, अल्लाह करे ये तुम्हारे बस में नहीं है, अपना खानदान बदल लेना, इसकी तमन्ना भी मत करो। जो चीजें तुम्हारे बस में हैं उनमें आगे बढ़ने की कोशिश करो। ये चार रकात पढ़ते हैं तो हम छह पढ़ेंगे, ये एक पारा पढ़ते हैं हम दो पढ़ लेंगे, हफ्ते में एक कुरान खत्म कर देते हम इससे ज्यादा खत्म कर लेंगे। रेस करो, मुकाबला करो, ये है मुकाबले की चीज। और सहाबा का मुकाबला इसी में होता था और हम लोगों का मुकाबला दुनिया में होता है। कहले इस मॉडल की गाड़ी इनके पास है, मेरे पास नहीं, हम भी लाएंगे, है ना? इन्होंने ऐसा मकान बनाया, हम इससे अच्छा बनाएंगे। वहां मुकाबला कायम हो रहा है, नेकियों में हो रहा है। हजरत फारूक आदम चाहते हैं कि हजरत सिद्दीक अकबर भी देंगे पैसा दीन की खातिर, चंदा देंगे, हम भी देंगे, हमारे पास ज्यादा है इनके पास आजकल कम है, तो आज जब हम ज्यादा देंगे तो इनसे आगे निकल जाएंगे। नेकी में मुकाबला हो रहा है। तो अल्लाह फरमाता है सारिउ इला मग़फिरति मिन रब्बिकुम, और दौड़ो, सबकत करो, यानी जल्दी कर लो मग़फिरत वाले काम कर रहे हैं। मग़फिरत कैसे होगी? नमाज पढ़ने से। अच्छा, कल से शुरू करेंगे फिर नमाज, यही तो लोग कहते हैं ना। अच्छा, कल से जो है तौबा, दाढ़ी जो है ये अगले साल रख लेंगे हम, ये क्या है, देर क्यों कर रहे हो? जल्दी करो, जल्दी, क्या मालूम फिर मौका मिले या ना मिले। दिलजीज के कांटे में तुले या ना तुले, वो देखे आंखें बंद कर ली, दिलजीज के कांटे में तुले या ना तुले, मुंह अपने ही हाथों से धुले या ना धुले, इस रात के सजदों को गनीमत समझो, क्या जाने सुबह आंख खुले या ना खुले। सारे लोग जल्दी करो भाई, कोई ठीक नहीं है, जवान होंगे भी नहीं होंगे, बुढ़ापा आएगा नहीं आएगा, कल मिलेगी नहीं मिलेगी, जल्दी करो, टालो नहीं। दिल में जब किसी नेकी का ख्याल आए, लो कुरान पढ़ लें तो उसमें देर ना करो, शुरू कर दो। लो सदका कर दें, मस्जिद बन रही है इसमें हिस्सा ले लें, जन्नत के टिकट हैं ये, तो जल्दी करो। देर अगर तुमने की तो हो सकता है आपके दिल में जो ख्याल आ रहा है ये ख्याल बदल जाए। जैसे किसी के वहां जब कोई मेहमान आता है
और मेहमान जब आता है और मेजबान उसको देख करके जब मुंह बनाता है या तवज्जो नहीं देता है तो मेहमान क्या करता है, क्या करता है मेहमान, वहीं डेरे डाल देता है, कहता है 40वां खा के जाएंगे, फौरन भागता है, जहां कदर ना हो वहां मत जाओ, ही होता है ना। और देखा जब मेजबान क्या है बहुत खुश हुआ मेरे जाने से तो वहां रुकता है। ये नेकी के ख्यालात जो दिल में आते हैं ये क्या है, क्या है ये दिल में आते हैं, वो है क्या, अरे ये मेहमान है, मेहमान की इज्जत करोगे तो रुकेगा, और अगर जहां तुमने बेतवज्जोही बरती तो चला जाएगा, नेकी का मौका फिर मिलेगा नहीं। अल्लाह का फस्तबिकू फरमा वसारिऊ इला मगफिरति मिन रब्बिकुम, और दौड़ो अपने परवरदिगार की तरफ से नसीब होने वाली मगफिरत की तरफ, यानी मगफिरत वाले काम करो, व जन्नतिन और दौड़ो जन्नत की तरफ। यहां प्लाट लेने के चक्कर में अल्लाह करे जन्नत के प्लाट लो, जल्दी करो, कहीं ऐसा ना हो पैसे खत्म हो जाएं, कहीं ऐसा ना हो टाइम खत्म हो जाए, बुकिंग ना हो सके, जन्नत की तरफ चलो, असली नेमत जन्नत, हर चीज जन्नत में है। जन्नत है क्या, अल्लाह ताला ने फरमाया तुम्हें समझाने के लिए बता दे जन्नत बहुत बड़ी है। यहां कहने कि ये 400 स्क्वायर फीट का है, कहले गुजर औकात के लिए काफी है, मगर बड़ा होता तो अच्छा था, है 12,000 होता तो और अच्छा था। अल्लाह का जन्नत की तरफ दौड़ो, जन्नत बहुत बड़ी है, अल्लाह कितनी बड़ी है। तो समझाने के लिए आदमी ऐसे समझता नहीं जब तक उसको मिसाल देके न समझाया जाए। अल्लाह ने मिसाल दी, मिसाल में खुदा ने क्या बताया, इंसान की नजर में जो सबसे बड़ी चीज हो सकती है, सबसे बड़ी चीज वो क्या है, आसमान और जमीन। अल्लाह ने उसी से मिसाल देके समझा, वरना जन्नत इससे बहुत बड़ी हो। क्या कहा, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ, ऐसी जन्नत को हासिल करने की तरफ दौड़ो, जन्नत वाले काम करने की तरफ झपटो। कैसी जन्नत, عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ, उसकी चौड़ाई आसमानों और जमीन के बराबर है। क्या है, और आसमान एक है उसे कहते हैं समा, और है सात समावात, सातों आसमान और सातों जमीनों को अगर मिला दिया जाए, आपस में जोड़ दिया जाए तो ये जन्नत की चौड़ाई है। अल्लाह कह रहा चौड़ाई हमने बताई है, लंबाई तुम समझो, इसलिए कि लंबाई कम होती है चौड़ाई ज्यादा होती है ना, हम हंस रहे हो बता नहीं रहे, लंबाई ज्यादा होती है, जब चौड़ाई का ये आलम है तो सोचिए जन्नत लंबी कितनी होगी। ये खास अल्लाह ताला का है, जब उनके गुलामों के दर पर झुकते हैं सलातीन आलम, अल्लाह के नबी के जो गुलाम हैं, जब उनके गुलामों के दर पर झुकते हैं सलातीन आलम, दुनिया के बादशाह तख्त ताज वाले गुलामों के दरवाजे पर झाड़ू देते हैं, इंसाफ से कह दो आका के दरबार का आलम क्या होगा, अल्लाह के नबी के दरबार की क्या आजमत होगी। अल्लाह कुरान में क्या कह रहा है, ये ऐसे अल्लाह ने समझाया जेतु हुई जन्नत, जन्नत की चौड़ाई, अल्लाह कह रहा है जन्नत पे जब जाएंगे तो वहां जो कालीने होंगे, क्या चीज कालीन, वो कैसी होगी, متكئين على فرش بطائنها من استبرق, वो टेक लगाए हुए होंगे, वो लेटे हुए होंगे, ऐसे ऐसे फर्श पर, ऐसे ऐसे कालीनों पर, بطائنها من استبرق, जिनका अस्तर استبرق का होगा, मोटे रेशम का होगा, और अस्तर जो होता है वो ज्यादा कीमती और महंगा होता है ऊपर के कपड़े से, ऐसा अस्तर कम कीमत का होता है, ऊपर का कपड़ा ज्यादा कीमती होता है। जन्नत के जो फर्श हैं उनका अस्तर अल्लाह फरमा मोटे रेशम का होगा,
खाली अस्तर बताया है, जब उसका अस्तर इतना कीमती होगा तो ऊपर का कपड़ा कितना कीमती होगा, ये तो अल्लाह ही जान सकता है, हम लोग तो सोच भी नहीं सकते। अल्लाह फरमाता वसारिउ इला मगफिरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्ध व समावात वल अर्ध, जिसकी चौड़ाई आसमान और जमीन के बराबर है, ये जन्नत किसे मिलेगी, किसे मिलेगी? हाफिज जी को ना, जो हाफिज होगा उसी को, जो आलिम होगा उसी को मिलेगी। उद्दत लिलमुत्तकीन, ये तैयार की गई है अल्लाह से डरने वालों के लिए और अल्लाह से डरकर गुनाहों से बचने वालों के लिए। जो अल्लाह से डर के गुनाह छोड़ दे, कोई देखने वाला नहीं, कोई रोकने वाला नहीं, कोई शिकायत करने वाला नहीं है, मगर अल्लाह देख रहा है, उसके लिए जन्नत है। उद्दत तैयार की जा चुकी है, इसका मतलब क्या है, जन्नत जब मरने के बाद हिसाब किताब के बाद बनाई नहीं जाएगी, जन्नत बनाई जा चुकी और जहन्नम बनाई जा चुकी। इद्दत लिल मुत्तकीन, ये तैयार की जा चुकी है अल्लाह से डरने वालों के लिए, मुत्तकी परहेजगारों के लिए। हर आदमी से पूछिए, आप परहेजगार हैं? कहें बहुत आला दर्जे के। अच्छा, आप अच्छे हैं या खराब? कहें बहुत अच्छे हैं। नेक हैं बुरे? कहें नेक हैं, आपको क्या दिख रहा है? और बहुत सारे लोग नेक नहीं होते मगर नेकों का रूप बना लेते हैं, कपड़े नेकों वाले, शक्ल नेकों वाली, लोगों को धोखा हो जाता है, लोग समझते हैं ये भी वही है, लिहाजा उनके हाथ पे हाथ रख दे, लोग मुतकिद हो जाते हैं और वो नजराने वसूल करते रहते हैं और ईमान लूटते रहते। देखे ऐसे लोग हैं, कहते कोई अमल की जरूरत नहीं है, खाली जो है हमें नजराना देते रहो और कयामत के दिन तुम्हारी तरफ से हम सब देख लेंगे। वो एक साथ थे तो वो उन्होंने कहा कि बहुत दुबले हो रहे हैं पीर साहब। कहते दुबले नहीं होंगे? अरे कयामत के दिन पुलसरात के ऊपर तुम सब की तरफ से हमें चलना पड़ेगा, तो दुबले नहीं होंगे? कहने इतनी बड़ी कुर्बानी पीर साहब दे रहे हैं, हमें भी कुछ खिदमत करना चाहिए। एक देहाती कहने लगा, चलिए फिर एक खेत हम आपके नाम किए देते हैं। यह बताइए, पुलसरात पे गुजर रहे हैं, तो उनको यकीन तो था नहीं, वो तो ईमान करे दौलत के, ईमान के डाकू थे। कहने वो दिखा दीजिए कौन सा खेत आप हमें देंगे, तो ले गए उनको खेत के पास, कभी चले तो थे नहीं, पतली पतली जो उसकी मेंड थी, जब उस पर चले वो गीली गीली थी, भीगी हुई, पैर स्लिप हुआ और गिरे धड़ाम से। उस देहाती ने दो लाते मारी और कहने पुलसरात पे कह रहा हूँ हमारी तरफ से चले गए, दुनिया की इस मेंड पे तो तुमसे चला नहीं जा रहा जितने हम उछलते कूदते चलते रहते हैं, बेवकूफ़ बनाते हो। तो हर चीज़ में दो तरह की इक्वालिटी है, ओरिजिनल भी हैं डुप्लीकेट भी हैं। इसलिए अल्लाह फरमाता आंखें खोलो, हर आदमी के हाथ में हाथ मत दो, जिसको अल्लाह वाला है वाकई पहले उसे पहचानो, फिर अल्लाह वालों के साथ जुड़ जाओ। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वकूनू मअस्सादिकीन, ईमान वालों अल्लाह से डरो और अल्लाह के सच्चे बंदों के साथ चिमट जाओ, तुम्हारे अंदर तकवा दीनदारी पैदा होगी और ये मोहब्बत तुम्हें जन्नत में पहुँचा देगी। लेकिन अच्छे लोग तकवे वाले मुत्तकी हैं कौन? अल्लाह का करम देखो, तरकीब बता रहा है खुदा, जन्नती कैसे बनोगे, जन्नतियों के साथ हो जाओ। तकवा कैसे बना? मुत्तकियों के साथ हो जाओ। मुत्तकी कहीं ऐसा ना हो मेरे बंदे किसी को मुत्तकी समझ लें और वो मुत्तकी ना हो। इसलिए अल्लाह ने निशानियां अलामतें बताई, जन्नतियों की पहचान, जन्नत वाले काम, अल्लाह से डरने वाले अल्लाह वालों की अलामत क्या बताई, सुनिए। अल्लाह फरमाता है अल्लज़ीना युन्फिकूना फिस्सर्राई वज़्ज़र्रा, वो ऐसे लोग हैं जो खर्च करते हैं। खाली नमाज तो पता चला, 100 रकात पढ़ते हैं, तहज्जुद भी पढ़ते हैं, इशराक भी पढ़ते हैं, अवाबीन भी पढ़ते हैं, सलात तस्बीह पढ़ते हैं, मगर सदका कभी नहीं करते। किसी गरीब की मदद को तो इसमें पैसा खर्च करना पड़ता है ना। मुत्तकी आदमी वो होता है जो इबादत भी करता है, नमाज भी पढ़ता है, असही अकीदे भी होते हैं और खर्च करता है।
ऐसी जगहों पर जहाँ खर्च करने का अल्लाह ने हुक्म दिया, जिनसे अल्लाह माँ पे खर्च कर रहा है, बाप पे खर्च कर रहा है, रिश्तेदारों पे खर्च कर रहा है, गरीबों की मदद कर रहा है, बीमारों की मदद कर रहा है। अल्लज़ीन युन्फिकून, एक दिन खर्च किया नहीं, कल रमजान में ज़कात दे तो दी थी, नहीं खर्च करते रहते हैं वो। कब खर्च करते हैं? जब अल्लाह उनको देता है खूब, जब दौलत होती तो खर्च करते हैं, जब गरीब होते तो नहीं करते। कहा नहीं, अल्लज़ीना युन्फिकून फिस्सर्राई वज़्ज़र्रा, जो खर्च करते रहते हैं खुशहाली में भी और तंगदस्ती में भी। मालदार है जब भी खर्च कर रहे हो, गरीब हैं जब भी खर्च कर। मालदारी में अपनी हैसियत के एतबार से 1,000 में से 100 रुपये, और गरीब हैं तो 1,000 पैसों में से बोलो 100 पैसे दे दिए, खर्च करते हैं। अब यहां हम लोग क्या समझते हैं, मियाँ ये तो उनके लिए है जो मालदार हो, खर्च करने का हुक्म उनके लिए है जो मालदार हो, या माली नहीं तो हम क्या खर्च करें। क्या वो मुत्तकी ऐसे लोग नहीं होते, वो खर्च करते हैं गुर्बत में भी और खर्च करते हैं मालदारी की हालत में। हाँ, अपने हिसाब से खर्च करते हैं। सहाबा का हाल यही था, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा खर्च करो, तो सहाबा ने अपनी अपनी हैसियत के अतबार से खर्च किया। किसी ने घर में कुछ रखा और किया कुछ नजर आका को, कुछ घर में रखा, कुछ हुजूर के ला के पेश कर दिया। मगर जो ला के रख दे घर का घर, सिद्दीक अकबर है, सिद्दीक अकबर ने तो पूरा घर का सामान ला के रख दिया और हजरत उमर ने आधा ला के दे दिया। ये हुआ, एक सहाबी आए, वो खजूर लेकर के आए, मेहनत मजदूरी करके खजूर मिली, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सहाबा लाए थे वो ढेर के ऊपर उन खजूरों को फैला दिया, उनका दिल बड़ा करने के लिए। अपनी हैसियत से गरीब लाया है, कमा के लाया है, इसने दिया तो मेहनत करने के बाद, कदर की हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दूसरी सहाबी आए, हुजूर अल्लाह ने मांगा खर्च करने को, कहा मेरे पास कुछ खर्च करने के लिए नहीं, मगर एक चीज़ है मेरे पास, इज्जत है मेरे पास, लोगों में मेरी इज्जत बहुत है, मैं अल्लाह के रास्ते में अपनी इज्जत को खर्च कर रहा हूँ। आज से कोई आदमी अगर मुझे बुरा भला कहेगा तो मैं अल्लाह की रजा के लिए उसको जवाब नहीं दूंगा, अपनी इज्जत अल्लाह के रास्ते में वक्फ कर दूँ। ये है अल्लज़ीन युन्फिकून फिस्सर्राई वज़्ज़र्रा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, इत्तकुन नार वलौ बिशिक्क तमरा, जहन्नम से बचो अगरचे खजूर का एक टुकड़ा क्यों ना हो। खजूर का टुकड़ा मालदार देगा गरीब देगा, बोलो। अरे मालदार तो 2 किलो खजूर दे देगा, गरीब आदमी हो एक ही खजूर है उसमें से एक टुकड़ा दे दो। गरीबों मालूम है, गरीब ये ना सोचे हमें नहीं खर्च करना है, हमारे पास लिए हुक्म नहीं है, वो अपनी हैसियत से खर्च करे, दोनों के लिए हुक्म है। जो खर्च करते हैं किस में, खुशहाली में भी और तंगदस्ती में, यानी ताकि आदत हमारी खराब न हो जाए। अल्लाह ने खूब दिया तो खूब खर्च करते थे, अब कम दिया है खर्च करेंगे, बिल्कुल खर्च नहीं करेंगे तो आदत खराब हो जाए। क्या मसला है, औरतें पाबंदी से नमाज पढ़ें लेकिन जब शरई उद्र पेश आ जाए, जब वो नमाज पढ़ने की पोजीशन में ना हो, हर महीने यही उद्र पेश आता है, नमाज चाहती है मगर नहीं पढ़ सकती, कुरान नहीं पढ़ सकती, रोज़ा नहीं रख सकती, तब क्या करें। का 5 वक्त नमाज के जो औकात आए, उन औकात में ऐसी औरतों को चाहिए क्या करें, वो वुजू करें, मुसल्ला बिछाएं और मुसल्ले पर बैठ करके तस्बीह पढ़ें। नमाज नहीं पढ़ सकती, क्या पढ़ें, तस्बीह पढ़ें 5 वक्त। क्यों पढ़ेंगे तस्बीह, इसलिए कि 1 हफ्ता 10 दिन तक नमाज पढ़ नहीं पाएंगी, और आदत बनने में देर लगती है और आदत बिगड़ने में देर नहीं लगती है, लिहाजा जब 10 दिन नमाज नहीं पढ़ेंगे तो आदत खराब हो जाएगी। इसलिए नमाज के औकात में बाकायदा वुजू करके मुसल्ले पे बैठें और तस्बीह पढ़ती रहें। अल्लाह फरमाता है मुत्तकी लोग वो हैं, जन्नत में जाने वाले लोग, उनकी पहचान क्या है, वो तहज्जुद पढ़ते हैं, ये नहीं बताया। क्या बताया, वो खर्च करते हैं, क्या करते हैं, खर्च करते हैं। मालूम तहज्जुद पढ़ना आसान है, खर्च करना मुश्किल है।
चमड़ी जाए तो जाए मगर दमड़ी न जाए। इंसान का मिजाज है, खर्च करेगा, इसका मतलब इसको अल्लाह से सच्ची मोहब्बत है, पैसे से इतनी मोहब्बत नहीं है। और सूद खाने वाला पैसे से मोहब्बत करता है, जब वो खुद मोहब्बत कर रहा है, नाजायज पैसा वसूल कर रहा है, ये अल्लाह के रास्ते में खर्च करेगा? ये भी दूसरों का खून पी रहा है, ये कहां से खर्च करेगा? अल्लाह वाले लोग क्या होते हैं, वो खर्च करते हैं किसमें, सख्ती में भी और खुशहाली में भी। और अजीब बात, कुरान ने यह नहीं बताया क्या खर्च करते हैं, कहा है जो खर्च करते हैं, ये नहीं कहा जो माल खर्च करते हैं, थोड़ा खर्च करते ज्यादा खर्च करते हैं। आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा तशरीफ फरमाए और सवाली ने सवाल किया तो अंगूर का एक दाना दे दिया। क्या दिया था? अंगूर का एक दाना। काहे के लिए? कि इस वक्त यही है तो यही सदका करो। मामूली मत समझो, एक मरतबा प्याज की एक आड़ी सदका कर दी और दूसरी मरतबा 80,000 दिरहम सदका कर दिए। क्या है? ये कुरान पे अमल करने वाले लोग हैं। अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया वो खर्च करते हैं दौलत, खर्च करते, इसका मतलब दौलतमंद भी इसमें हिस्सा ले सकता है, गरीब भी ये कर सकता है। क्या ये नहीं बताया क्या खर्च करते हैं? जो आपके पास है वो खर्च कर दीजिए, मतलब किसी के पास पैसा है पैसा खर्च करो, कपड़े हैं कपड़े खर्च करो, किसी के पास ना पैसा है ना कपड़े हैं उसके पास टाइम है, टाइम कीमती, तो अल्लाह की रजा के लिए अपना कीमती वक्त खर्च कर देता। मस्जिद बन रही है, हम ना उसमें सीमेंट दे सकते हैं ना मोरंग दे सकते हैं, हमारा टाइम बड़ा कीमती है, उसमें से 1 घंटा हम खर्च करेंगे, निगरानी करेंगे। मेमार है, मजदूरी है, मजदूर है, पैसे नहीं खर्च कर सकते हैं, चलो एक दिन की मजदूरी नहीं लेंगे, ये भी खर्च करना है। एक दिन का राजगीर है, मस्जिद बनाएंगे, मदरसा बनाएंगे, किसी गरीब का मकान बनाएंगे, खर्च करेंगे, कैसे खर्च करेंगे? मजदूरी हमारी जो मेमारी के पैसे हैं वो होते 500 दे दो मुझे, तुम आज तो मुझे 500 दे दो। ये काम सब कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं? अल्लज़ीना युन्फिकून फिस्सर्राई वज़्ज़र्रा, ये हुई कि जन्नतियों के अलावा वो खर्च कर दिया, जन्नती पक्की का नहीं, अभी रुको तो, इतनी आसान नहीं है, बड़ा मुश्किल काम है। वल कादिमीन अल गैज, और गुस्से को जब्त कर लेते हैं। क्या करते हैं? गुस्से को जब्त करना, कदम कहते हैं, मशकीदा होता था पहले, उसमें पानी भरा जाता था और उसके बाद ऊपर से बांध दिया जाता था, अब अगर उल्टा भी कर दिया जाए तो पानी निकलेगा नहीं। जब उनको गुस्सा आता ना, गुस्सा नहीं आता, जिस आदमी को गुस्से की बात पर गुस्सा ना आए वो आदमी आदमी नहीं है, वो मरीज है, बीमार है, उसको इलाज अपना करना चाहिए। गुस्से की बात पर गुस्सा नहीं, वो गधा है, गुस्से की बात पे तो गुस्सा आना ही चाहिए, लेकिन गुस्से को वो जब्त कर लेते हैं, यानी गुस्से में कोई फैसला नहीं करते। अब जितनी तलाकें होती हैं, जितनी तलाकें होती हैं, वो पोते भी हैं और नवासे भी हैं, तलाक दे दी, क्यों दे दी तलाक? कहने गुस्सा आ गया था, देखा आपने, गुस्से में बेकाबू हो गए, जबान से क्या कहना था क्या नहीं कहना था निकल गया, आप पछता रहे। तो अल्लाह वाले लोग जो अपनी जबान को, गुस्से को जब्त कर लेते हैं, काबू में रखते, घुट रहे हैं अंदर से, जोश बहुत है, ताकत भी है बदला लेने की, लेकिन नहीं, गुस्से को जब्त कर लिया, जबान भी काबू में है, हाथ भी काबू में है, ये आसान काम नहीं है, बहुत मुश्किल काम है। अरे है नहीं, ईंट का जवाब जो पत्थर से दे सकता हो और वो आदमी उसके बावजूद ईंट भी ना फेंके, ये क्या है? बहुत मुश्किल काम, बहुत मुश्किल काम। जो गुस्से को जब्त कर लेते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कभी कभी हुजूर सवाल करते थे, हम भी पूछते हैं कभी कभी आपसे, और जब पूछते हैं तो बहुत सारे लोग कहते हैं मौलाना पूछते हैं बताइए, हैं हम जवाब कहाँ से दें, मुंह छुपा के बैठते हैं, बहुत से आते ही नहीं इसी वजह से पूछेंगे।
अल्लाह के नबी पूछते थे, आपने सहाबा से पूछा ये बताओ बहादुर किसे कहते हैं, पहलवान किसे कहते हैं, तो साहबा को हुजूर पहलवान वो है जिससे मुकाबला उसको चित कर दे, जेर कर दे, पटक दे। कहा नहीं, लैसा शदीद बिसुरआ, ताकतवर वो नहीं है दूसरे को पिछाड़ दे, ताकतवर वो है जब उसे गुस्सा आए तो गुस्से में औल फौल न बके। बहुत से दीनदार तहज्जुद गुजारों को देखिए, वैसे आपको अंदाजा नहीं हुआ लेकिन जब गुस्से में उनको देखें, अच्छा ये आलम वो गालियां फर्राटे किस साथ बक रहे, उम्मीद भी नहीं थी गाली ही बकते हो गए। गुस्सा, गुस्से को जब्त करना बड़ा मुश्किल है। आपने फरमाया वो है जो गुस्से में अपने ऊपर काबू रखे, हाथ भी काबू में है और जबान भी काबू में है और बदला ले सकता है, बदला ले, ये बहुत मुश्किल काम है। अल्लाह फरमाता इतना ही नहीं, सहाबा का हाल यही था। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला कैसे आदमी थे, कैसे थे हैं, करें बहुत अच्छे थे। अरे अच्छे तो सब साहब आते हैं, हजरत उमर के क्या मशहूर है, बहुत गुस्से वाले आदमी थे। मक्के वालों ने इन्हीं को छाटा था काहे के लिए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए, थे तो बड़े बड़े बहादुर। हजरत उमर बहुत गुस्से वाले आदमी, इन्हीं से कहो और वो आमादा भी हो गए। बहुत गुस्सवर आदमी थे हजरत उमर, कप कपाते थे लोग, थर्राते थे। हजरत उमर का दुर्रा दूसरों की तलवार से ज्यादा खतरनाक था हैं? जब नाम उमर सुन के अकरम शाहान जहां थर्राते हैं, हजरत उमर का नाम सुन के झुरझुरी आ जाती थी। एक नवाब साहब थे और उनकी हजामत बनाने के लिए जो वो आया, कौन, नाई। अब वो हजामत बनाता था और कहता था उमर, बीच बीच में उमर उमर, तो नवाब साहब कहने ये बीच में उमर उमर क्या कह दूं। कहले नवाब साहब आपके बाल जो है चिपके हुए हैं, इनको काटने में दिक्कत होती है, जब मैं उमर कहता हूं तो बाल खड़े हो जाते। हजरत उमर जिस रास्ते से गुजर जाए, शैतान जिसकी वजह से गुस्सा आता है, शैतान उस रास्ते को छोड़ देता है। हजरत उमर, हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ बड़े दर्जे के सहाबी हैं और उनके बेटा आया और वो रेशम के कपड़े पहने हुआ था। हजरत उमर ने उसके गरेबान में यूं उंगली डाली और यूं चीर दिया सबके सामने, सबके सामने। हजरत उमर का गुस्सा इतना मशहूर। एक दिन हजरत उमर के बारे में हजरत बिलाल ने पूछा उनके गुलाम से, हजरत उमर के गुलाम का नाम है असलम, उनसे पूछा उमर की तुम खिदमत करते हो, तुम उनके खादिम हो, हजरत उमर कैसे आदमी। कहले हजरत उमर बहुत अच्छे आदमी, बहुत अच्छे आदमी, बहुत अच्छे आदमी, मगर एक बात से बड़ा डर लगता। कहले क्या, कहेंगे उनके गुस्से से डर लगता है। कैसे, गुस्से से डर। अल्लाह के नबी से कहते थे दानी या रसूल अल्लाह अद्रिब उनका हादल मुनाफिक, हुजूर छोड़िए इजाजत दीजिए अभी इसकी गर्दन मार दो। गुस्सा, नबी के सामने इजाजत मांग रहे, नबी ना होते तो उड़ा भी देते। हजरत उमर तो पूछा वो कैसे अंकल है, वो तो बड़े अच्छे आदमी मगर उनका गुस्सा बड़ा खतरनाक। तो हजरत बिलाल ने क्या कहा पता है, हजरत बिलाल ने फरमाया कि हम तुम्हें एक तरकीब बताते हैं, हजरत उमर चाहे जितने गुस्से में हों उनका गुस्सा खत्म हो जाएगा फौरन। कहले वो क्या, जादू। कहले जैसे ही हजरत उमर को गुस्से में देखना, कुरान की आयत पढ़ देना। जैसे कुरान की आयत पढ़ी जाती हजरत उमर का गुस्सा बिल्कुल एकदम से खत्म हो जाता था। कान वकाफन इंदा किताबिल्लाह, हजरत उमर रुक जाते थे जब अल्लाह ताला की किताब उनके सामने पढ़ी जाती थी, हजरत उमर फौरन ठहर जाते चाहे जितने गुस्से में हो। ये सिर्फ हजरत उमर का हाल नहीं, तमाम सहाबा और ताबईन की यही कैफियत थी।
और कुरान से ताल्लुक सहाबा को तो था, ताबईन को था, बादशाहों को था, गुलामों को था। आज हमारे जितने मालदार लोग बड़े लोग हैं, कुरान से उनको कोई मतलब नहीं। जो गरीब हैं वो भी काहे के लिए पढ़ रहे हैं कुरान, ये काम हो जाए वो काम हो जाए, सूरह बकरा हमारे घर पे आके पढ़ लेना, खुद नहीं पढ़ ले आके पढ़ देना, ये ताल्लुक है। किराए पे बुला रहे हैं आप, आजकल हर चीज तो किराए पे मिलती है, नहीं मिलती। आपको गवाह चाहिए वो किराए पे मिल जाएंगे, आपको कपड़े चाहिए वो किराए पे मिल जाएंगे, आप धरना और मुजाहरा करना चाहें तो किराए पर आदमी भी आपको मिल जाएगा, हर चीज किराए पे मिल जाती, नहीं मिलती। तो किराए के कातिल, तो मैं अर्ज कर रहा था, क्या कह रहा कुरान किससे ताल्लुक, ये वो जमाना था, मर्दों का भी था, औरतों का भी था, अमीरों का भी था, गरीबों का था, गुलामों का था, कनीजों का था, सबका कुरान से ताल्लुक था, जब भी वो सब इतने बड़े आदमी थे। आज हमारा कुरान से रिश्ता टूट गया, सारी दुनिया में हाल जो हमारा हो रहा है वो सारी दुनिया जान रही, जाहिर है। क्या आलम था पता है आपको, हजरत ज़ैनुल आबिदीन यानी अली इब्न हुसैन यानी शहीद करबला सैदना हुसैन इब्न अली रज़ी अल्लाह अन्हु के बेटे यानी हजरत अली के पोते ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह, उनकी कनीज उनको वुजू कराने के लिए पानी लेके आई लोटे में, और भरा हुआ लोटा उसके हाथ से छूट गया उनके ऊपर। नौकर नहीं, गुलाम, कनीज, उन्होंने नजर उठा के देखा उसकी तरफ गुस्से से, तो उस कनीज ने क्या कहा, कनीज थी कोई आलिम नहीं, उसने फौरन कुरान की यह आयत पढ़ी, कौन सी, जो मैंने आपके सामने पढ़ी, वल काज़िमीन अल गैज़, वो गुस्से को जब्त कर जाते हैं जन्नती लोग, अल्लाह के नेक बंदे गुस्से को जब्त कर लेते हैं। तो हजरत ज़ैनुल आबिदीन ने कहा, कदम तो कैदी, मैंने अपना गुस्सा जब्त कर लिया, तुमसे बदला नहीं लेंगे। फिर उसने क्या कहा, वल आफीना अनिन्नास, वो अच्छा अल्लाह के नेक बंदे होते हैं, गुस्से को जब्त करते, खाली गुस्से को जब्त नहीं करते, माफ भी कर देते हैं। कल अफ़ौतु अनकी, जा मैंने तुझे माफ भी कर दिया। फिर उसने कहा, वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, और अल्लाह नेकी करने वालों से मोहब्बत करता है, कहले जाओ हमने तुम्हें अल्लाह के लिए आज़ाद कर दिया। ये कौन है, गुलाम और कनीज़ें, अल्लाह अकबर। मैमून इबन महरान एक ताबई है, बुजुर्ग हैं, शोरबे का भरा हुआ प्याला कहिए उसे, तो वो छूट के गिर पड़ा, जले भी, कपड़े भी खराब हो गए। जैसे नजर उठा के देखा तो गुलाम क्या कहता, वल कादिमीन अल गैज वल आफीन अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, मैंने माफ कर दिया, मैंने गुस्सा जब्त कर लिया, मैंने तुम्हें आजाद कर दिया। एक मसला नहीं है, हम हुए, तुम हुए, कि मीर हुए, उनकी जुल्फों के सब असीर हुए, तमाम सहाबा, तमाम ताबईन का हाल। वो कुरान जानते भी थे, कुरान के समझते भी थे, कुरान की तिलावत भी करते थे, और कुरान के तकादों पर अमल भी करते थे। इसी हिंदुस्तान में एक इलाका है पानीपत, पानीपत की खसूसियत ये थी कि उस पानीपत में हर घर में एक हाफिज कुरान था, कोई घर ऐसा नहीं था जिसमें हाफिज न हो, निकाह नहीं होते थे अगर हाफिज ना हो लड़का। एक जमाना ऐसा था, बादशाह, वजीर, गुलाम, मजदूर, हर आदमी कुरान पढ़ा हुआ था, हर आदमी कुरान समझता था, हर आदमी कुरान के तकाजों पर अमल करता था। आधी दुनिया बादशाह है, कौन, हारून रशीद, अब किसी पे गुस्सा आया और तलवार फूटी, वहाँ एक आलिम बैठे हुए थे,
और उनका अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो आदमी को गुस्सा आ जाए और वो बदला ले सकता और फिर वो अपने आप को रोक ले तो क़यामत के दिन अल्लाह ताला कहेगा ये हूरे हैं इनमें से जिसको चाहो तुम मुंतखब कर लो। अल्लाह उसके दिल को ईमान से भर देगा। अल्लाह क़यामत के दिन अपना गुस्सा उससे ख़त्म कर देगा। बादशाह सलामत का गुस्सा फौरन ख़त्म हो गया। अजीब बात है, एक आलिम थे, एक बहुत बड़े बादशाह थे, उनका नाम था ताहिर, अब्दुल्ला इब्न ताहिर। तो एक दिन कहने लगे कि मैं कुरान पढ़ता हूँ और कुरान की 3 आयतें ऐसी हैं जब मैं उन पे पहुँचता हूँ तो मुझे उलझन होती। कायदे होती 3 आयतें पढ़ूँ क्यों उलझन होती है? उसके माने समझते हैं, समझ में आ नहीं आ रहे उसके माना, उलझन होने लगती है मुझे, इसके माना मुझे नहीं पता। तो किसी आलिम को बुलाओ, ये बादशाह हैं, कुरान पढ़ते भी हैं, समझते भी हैं, गौर करते हैं, अगर नहीं समझ में आता है तो उलझन। बुलाओ किसी आलिम को ताकि मेरी मुश्किल हल हो जाए। तो मुश्किल हल किससे होती है? आलिमों से। तो उस ज़माने में जो आलिम थे उनका नाम था हुसैन इब्नुल फजल। वो आए, कले 3 आयतें हैं, कौन कौन सी हैं? तो कहा पहली आयत तो ये है कि आदम अलैहिस्सलाम के एक बेटे ने दूसरे बेटे को कत्ल कर दिया। कुरान में उसका जिक्र है, कत्ल तो कर दिया मगर अब लाश को ठिकाने कैसे लगाएं? कमर पे लादे हुए हैं, समझ ही में नहीं आ रहा क्या इससे पहले कोई मरा भी नहीं था जो दफनाया गया हो, परेशान। फबअसल्लाहु गुराबन यबहथु फिल अर्ज, अल्लाह ने कौवे को भेजा, वो ज़मीन खोदने लगा। काहे के लिए? लियुरियहु कैफा युआरी सव्वताखी, ताकि वो उसको दिखाए अपने भाई की लाश कैसे छुपाए ज़मीन में। कौवा ही है जो अपने लाश को दफनाता है दूसरे कौए की, बाकी कोई जानवर नहीं दफनाता। अब इसने जो देखा कौए को, कहना या वैलता, हाय अफसोस, अनकूना मिसलल गुराब, मैं तो कौए के बराबर भी नहीं, मेरे अंदर अकल तो कौए के बराबर भी नहीं है। बताइए, कौए में इतनी अकल है अपने भाई को छुपाने का सलीका, दफनाने का सलीका, मुझे नहीं मालूम। फासबा मिनन नादिमीन, तो वो शर्मिंदा हुआ, पछताया। तो इस आयत पर उनको सवाल उनके दिल में आया। क्या सवाल आया? हम लोगों के जहन में कभी आए गए नहीं, तो बादशाह थे, माना समझते थे। सवाल है, क्या सवाल है? कुरान कह रहा है कि काबिल जो है वो पछताया, क्या हुआ? शर्मिंदा हुआ, और पछताना तौबा है। हदीस में अन्नदम व तौबा, किए हुए गुनाह पर पछताना भी तौबा है, और जब तौबा हो गई तो गुनाह क्या हो गया? बोलो, मिट गया। गुनाहों से तौबा करने वाला ऐसा है गोया कि उसने गुनाह किया ही नहीं। और हदीस में है दुनिया में पहला नाहक कत्ल किसने किया? काबिल ने। अब कयामत तक जितने नाहक कत्ल होंगे हर कातिल पर गुनाह होगा और उतना ही गुनाह आदम के उस बेटे पर होगा जिसने सबसे पहले नाहक कत्ल किया था। तो वो नादिम हुआ, उसने तौबा कर ली, तौबा से गुनाह माफ हो जाते हैं और उसके ऊपर गुनाह भी बढ़ते चले जा रहे हैं। ये बात समझ में? अरे समझे नहीं समझे, उलझन क्या हुई? हम लोगों को जहन वहां तक जाएगा? ये बादशाह हैं, दुनिया भर के काम इनके पास हैं, मगर कुरान पढ़ रहे हैं और कुरान के माना समझने में दिक्कत हो रही है, खलबली मची हुई दिल के अंदर, क्या करें? बुलाया उन्होंने, तो उन्होंने जवाब दिया, कहे देखिए ये जो हदीस में आया कि तौबा जो है नदामत नादिम होना भी तौबा है, ये हर नबी की उम्मत के लिए नहीं था, ये नेमत हर नबी की उम्मत के लिए नहीं थी, ये सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम के उम्मतियों के लिए है। और आदम अलैहिस्सलाम के बेटे नबी के उम्मती नहीं, वो तो आदम अलैहिस्सलाम के उम्मती थे, लिहाजा उनका नादिम और शर्मिंदा होना तौबा नहीं है।
एक जवाब तो ये दिया, बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो इस उम्मत के लिए हैं और दूसरे नबियों की उम्मत के लिए नहीं है। आदम के उन्हीं दो बेटों ने अल्लाह के रास्ते में कुर्बानी पेश की थी, जहाँ किस्सा आएगा वहाँ तफसील होगी। और हर नबी की उम्मत में कुर्बानी होती रही, लेकिन कुर्बानी की हुई चीज़ को खाना, इस्तेमाल करना किसी नबी की उम्मत के लिए जायज़ नहीं था। आसमान से आग आती थी और उसको खा जाती थी। अल्लाह के नबी की उम्मत का एजाज़ का कुर्बानी करो उसके बाद खाओ, कब से का इस बकरीद से लेके अगली बकरीद। पहले कैसे खाते थे, गोश्त सुखा लेते थे, अब क्या है फ्रीजर इतने बड़े बड़े हैं, माशाल्लाह जब तक जी चाहे खाओ। ये तौबा की इजाज़त, नादिम शर्मिंदा होना, ये तौबा इस उम्मत के लिए है, पहले पैगंबरों की उम्मत के लिए ये बात नहीं थी। शबे कद्र की रात इस उम्मत के लिए है, दूसरे नबियों की उम्मत के लिए नहीं थी। ऐसे शर्मिंदा होना ये तौबा इस उम्मत के लिए है, एक जवाब तो, दूसरा जवाब क्या दिया मालूम, कहा कुरान कहना वो शर्मिंदा हुआ पछताया, मगर वो अपने किए पर नहीं पछताया, वो गुनाह पे शर्मिंदा नहीं हुआ। वो शर्मिंदा काहे पे हुआ कि कौए के बराबर भी मेरे पास अकल नहीं है। गुनाह पे अगर शर्मिंदा होता तो तौबा होती, वो तो अपने कम अकली के ऊपर पछता रहा है, लिहाजा ये तौबा नहीं है। तो ये आलम था बुजुर्गों के ज़माने में बादशाहों का, और यहाँ क्या है, यह कुछ भी नहीं है और कुरान से कोई मतलब ही नहीं। रमज़ान में देखा था, उसके बाद कुरान अब रमज़ान ही में देखेंगे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, मेरी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा ख़राब वो दिन होगा जब मैं कुरान की ज़ियारत ना करूँ जिस दिन। सबसे मुबारक दिन है कुरान की ज़ियारत भी हो तिलावत भी हो। कितने पैसे खर्च होंगे कुरान की ज़ियारत में बोलो, घर में कोई कुरान की ज़ियारत, कोई कुरान खोलने वाला नहीं। तो गर्ज़े की अल्लाह ताला ने क्या फरमा, जन्नतियों की अलामत खाली मिसवाक कर लेना और तहज्जुद पढ़ लेना का ये नहीं है। वल कादिमीन अल गैर, गुस्से को जो जब्त कर लेते हैं। वलआफीन अनन्नास, खाली जब्त नहीं करते, बदला लेने की ताकत है फिर भी बदला नहीं लेते। बहुत सारे लोग बदला नहीं लेते हैं और कहते हैं हमने माफ़ कर दिया, मगर क्यों कहते हैं माफ़ कर दिया, सड़ा मुंह सौदा करने के लिए, यानी बदला लेने की ताकत है ना, हमने माफ़ कर दिया। अरे तुम माफ़ नहीं करोगे तो करोगे क्या, बदला लेने की ताकत ही नहीं। इंसान में बदला लेने का ऐसा जज्बा है, जब तक न ले ले इसको चैन ही नहीं आता। शेख सादी शिरादी रहमतुल्लाह लिखा है कि एक फ़कीर को, एक जालिम अफसर था, वो लोगों को सताया करता था, उसने एक फ़कीर को भी सताया और फ़कीर के उसने एक ढेला मारा, मगर वो अफसर अब उनके जुल्म को क्या करे भाई, कहाँ जाके अपील करे, वो उसने सब्र किया बेचारे ने। बादशाह को उस अफसर पर गुस्सा आया, बादशाह ने उसको कैद कर दिया, और कैद कहाँ किया, कुएं में। उस ज़माने में ये तरीक़ा तो कुएं में कैद कर दिया जाता था। और जो कुएं में कैद कर दिया तो उस फ़कीर को पता चला, जिस अफसर ने मुझे मारा था ढेला वो आजकल कुएं में कैद है। अब वो साहब ढेला लेके पहुंचा और एक ही मारा उसके, तो उसने पूछा चूनी कौन है आप, वही कुलूख चिरा जदी, और ये ढेला तुमने क्यों मारा। कहने याद नहीं है, फुला तारीख को फुला महीने में फुला मकाम पर तुमने मेरे ढेला मारा था। कहने इतने दिन कहाँ थे। कहने लगे तुम्हारे इख्तदार से तुम्हारे मनसब से डरते थे। फ़कीर के अंदर भी इंतकाम है, ये छोटे मोटे आदमियों का काम नहीं है। गुस्सा आया और उसके बाद कंट्रोल रखना ये बहुत बड़े आदमी का काम है, और सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला कंट्रोल करता है अपने ऊपर, उससे ज़्यादा सब्र करने वाला कोई नहीं। हर ताकत उसे हासिल है, कैसा हलीम है, कैसा बुर्दबार है, कितने समय। फिर उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ के मैदान में फरिश्ते ने आके कहा अरे आप कहिए दोनों पहाड़ों को मिला दें, अभी मर जाएं। आपने गुस्से को जब्त किया, आपने माफ़ कर दिया, आपने उनको दुआओं से नवाजा। माफ़ करने वाले कौन, सिद्दीक अकबर है, अल्लाह अकबर। कसम खा ली
इनकी मदद नहीं करेंगे। बहुत तकलीफ़ हुई, कुरान की आयत नादिल हो गई। अरे इतने बड़े लोगों को ऐसी कसमें नहीं खाना चाहिए। माफ़ कर दिया, कसम का कफ़ारा दिया और फिर देना शुरू कर दिया। अल्लाह ताला फरमाता वलआफीन अनिन्नास, और लोगों को माफ़ कर देते हैं। वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, और अल्लाह नेकी करने वालों से मोहब्बत करता है। ये वाकयात तो इतने हैं कि तारीख भरी हुई है। हजरत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह, बड़ी महफिल में एक आदमी ने उनको बुरा भला कहा। इमाम साहब को बुरा भला क्यों कहा? इमाम साहब अच्छे थे ख़राब? अब सोच रहे क्या बताएं। इमाम आज़म है वो ताबई है, वो उन्होंने सहाबा से मुलाकात की, जियारत की है, और जिसने सहाबी को देख लिया उस पर भी जहन्नम हराम है। बहुत बड़े आलिम, बहुत बड़े मुजाहिद, बहुत बड़े गादी, बहुत बड़े सदका करने वाले, बहुत बड़े खैर को उम्मत का जरिया। सद क्या है? मौलाना इलियास साहब ने एक दावत का काम शुरू किया और इस दुनिया में चला, कितने लोगों की जिंदगियां बदली। मौलाना इलियास साहब को तो सवाब मिलेगा नहीं, इसका नहीं मिलेगा ना। इमाम आदम हनीफा आया, जो हम नमाजें पढ़ रहे हैं, जो हम रोजे रख रहे हैं, जो जिंदगी के मसाइल हैं, ये सारे मसले निकाल करके उम्मत को दे दिए। पूरी दुनिया में उस पर अमल हो रहा है, होता रहा, हो रहा है, होता रहेगा, उनको सवाब मिलेगा नहीं। कितने बड़े आदमी, बहुत बड़े आदमी, लेकिन उनको भी लोग बुरा कहने वाले थे। इससे क्या पता चला? अच्छे लोगों को लोग बुरा कहते हैं। सहाबा अच्छे थे नहीं थे? सहाबा का अच्छा होना तो कुरान में जिक्र है, अल्लाह ने मोहर लगा दी, नबी के बाद इनसे अच्छे लोग नहीं हो सकते। सहाबा पे तबर्रा करने वाले हैं नहीं है? बोलो, है नहीं है? इसलिए जिस आलिम को सब अच्छा कहें वो अच्छा नहीं है। बड़े सिर्फ सहाबा अच्छे हैं उनको लोग बुरा कह रहे हैं, तो इसका मतलब जिसको सब अच्छा कहे वहां दाल में काला है। वो आलिम हक बात नहीं कहता, लोग जिसमें खुश रहे वैसे ही बात कहता है तो सब राजी रहेंगे, हक बात कहेगा तो नाराज हो जाएंगे लोग। इमाम आदम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह जो लोगों को दुश्मनी थी या है, क्या कहा पता है? अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक एक आलिम है, वो कहते हैं जो इमाम हनीफा को बुरा कहे या तो वो जाहिल है और यह उसको हसद है, इमाम हनीफा के मर्तबे से वो जलता है। तो इमाम साहब को उसने भरे मजमे में गाली दी, इमाम साहब ने कोई जवाब नहीं दिया और घर पे आए और एक खान में, एक तशरी में उन्होंने अशरफियां रखी और छुपाया उसको, और उसके घर पे पहुंचे, कुंडी बजाई, वो अंदर से निकला, इमाम साहब खड़े हुए हैं, उनको गाली दी थी, बदला लेने आए होंगे। इमाम साहब ने कहा आपने मेरे ऊपर बड़ा एहसान किया, आपने मुझे नेकियां दी हैं, उसका हम कायदे से तो बदला नहीं दे सकते थे, ये हकीर सा नजराना है, इसको आप कबूल कर लीजिए। अब वो तो पानी पानी हो गया। और उसके बाद फिर क्या हुआ? वो इमाम साहब की सोहबत में बैठा, इल्म हासिल करने लगा, और यहाँ तक कि वो अपने ज़माने के बहुत बड़े आलिम हुए। ये क्या हुआ? बदला लेने से हुआ ना, बदला नहीं। अल्लाह फरमाता जन्नतियों की पहचान क्या है? फरमा वल काज़िबीन अल गैज़, और वो गुस्से को जब्त कर लेते हैं। वल आफीन अनिन्नास, लोगों को माफ़ कर देते हैं। वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, और अल्लाह नेकी करने वालों को पसंद कर देता है। और जो आदमी आपके साथ अच्छा सलूक करे, आप उसके साथ अच्छा सलूक करें, ये क्या ये नेकी नहीं है? ये कारोबार है। बकरीद में सिरी जिस घर से आती है, सिरी बदले में उसी के घर जाती, तो कारोबार है। हदीस में क्या? सिल मन कता का, जो तुमसे ताल्लुक तोड़े तुम जोड़ो। वाति मन हरमा का, और जो तुम्हें कभी अपने वहां शादी में ना बुलाए तुम उसी को बुलाओ। पता चला याद रखेंगे जिंदगी भर, अच्छा इन्होंने नहीं बुलाया था, खैरियत नहीं इनकी है, नस्लें गुजर जाए हम ना बुलाएंगे इनको, ऐसा बदला। सिलमन कता का, वाफू अमन जलम का, और माफ कर दो जो तुम्हारे ऊपर जुल्म करे। वातिमन हरम का, उसको दिया करो जो तुम्हें महरूम करे। अल्लाह के नबी का इस पर अमल था, अल्लाह वालों का इस पर अमल है। अल्लाह फरमाता है वल्लज़ीना इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन अव ज़लमू अन्फुसहुम ज़करुल्लाह,
और ये लोग भी नेक है। कौन से? ये दूसरे दर्जे के लोग हैं। इनसे जब कभी गुनाह हो जाता है कबीरा, और ज़लमो अनफुतहुम, या अपने ऊपर जुल्म कर लेते हैं, कोई छोटा मोटा गुनाह हो जाता है, इंसान है फरिश्ते तो है नहीं, ज़िक्रुल्लाह अल्लाह को फौरन याद करते, अल्लाह की अजमत, अल्लाह की जलाल, अल्लाह की पकड़, मैदान महशर का मंदर, और फौरन तौबा करने लगते, दिल से भी तौबा करते हैं और दो रकात नमाज पढ़ते हैं और माफ़ी मांग लेते हैं, अगर किसी का हक मारा है तो हक भी अदा करते हैं। फस्तगफरू ज़िक्रुल्लाह, अल्लाह को याद करते हैं, वस्तगफरू लिज़ुनूबिहिम, अपने गुनाहों के लिए माफ़ी मांगते हैं, वमन यगफिरु ज़ुनूब इल्लल्लाह, और कौन माफ़ कर सकता है गुनाहों को सिवाय अल्लाह के, वलम युसिर्रू अला मा फ़अलू, और जो गुनाह हो गया है उसको दोबारा नहीं करते, उस पर अड़ते नहीं हैं, वलम युसिर्रू अला मा फ़अलू, इसरार नहीं करते हैं जो गुनाह उनसे हो गया, वहुम यालमून, वो जानते हैं कि इसरार करना गुनाह है, और अल्लाह गुनाहों से अगर माफ़ी मांगी जाए तो अल्लाह बहुत माफ़ करने वाला है। अल्लाह फरमाता है इन सब को क्या मिलेगा, मुश्किल काम है ना, तो जो मुश्किल काम होता है उसकी तनख्वाह भी कम होती है, है? ज़्यादा होती ना, उससे को जब्त कर लेना, माफ़ कर देना, अल्लाह क्या मिलेगा, उलाइका जज़ाउहुम मग़फ़िरतुम मिन रब्बिहिम व जन्नात, ये ऐसे लोग हैं इनके बदले में मग़फ़िरत है उनके रब की तरफ से, इन सब को माफ़ कर दिया जाए, व जन्नात, और बागात हैं, एक बाग नहीं बागात हैं, कैसे, तजरी मिन तहतिहल अनहार, जिनके नीचे से नहरें बह रही होंगी दाईं तरफ से और बाईं तरफ से, कितने दिन रहेंगे उन बंगलों में ये लोग, खालिदीन फिया, हमेशा रहेंगे, व निअमा अजरुल आमिलीन, और काम करने वालों को बेहतरीन बदला है, अल्लाह जिसको बेहतरीन कहे उससे बेहतरीन हो नहीं सकता। अल्लाह इन गुज़ारिशात को कबूल फरमाए, अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना व अला आलि सय्यिदिना कमा तुहिब्बु। रईस अहमद की अहलिया की हालत ख़राब है, लीवर ख़राब है, अल्लाह ताला उनके हाल पर रहम फरमाए, उनको शिफा अता फरमाए। हज़रत मौलाना अब्दुल अलीम साहब बीमार हैं, पहले से कुछ तबीयत उनकी बेहतर है, मदीद दुआ फरमाइए, अल्लाह ताला हज़रत को शिफाए कामिला, आजिला, मुस्तमिर्रा, दायमा अता फरमाए, और तमाम दीन के खादिम, तमाम बुज़ुर्ग, तमाम उलमा, और दीन की कौम मिल्लत की खिदमत करने वाले, अल्लाह उन सब की उम्रों में बरकत अता फरमाए। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार, अल्लाहुम्मा फ़ज़्ना मिन कुल्ली बलाई दुनिया व अज़ाबिल आखिरा, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। ऐ अल्लाह हम सब की हाज़िरी को अपनी रहमत से कबूल फरमा, ईमान कामिल अता फरमा, आमाल सालिहा की तौफीक अता फरमा, इस दर्स कुरान को अपनी रहमत से कबूल फरमा ले, इसके फैज़ को घर घर के अंदर पहुँचा दे, इसकी बरकत से अकायद, आमाल, अखलाक, मुआशरे की इस्लाह फरमा। ऐ अल्लाह इसको हम सब की नजात और मग़फ़िरत का ज़रिया बना दे। ऐ अल्लाह जिन नेक बंदों की और जन्नती बंदों की तूने सिफात और अलामात और काम बयान किए हैं, ऐ अल्लाह हमने सुने हैं, हमने पढ़े हैं, ऐ अल्लाह ये सिफात हम सब को अपने अंदर पैदा करने की तौफीक अता फरमा दे। ऐ अल्लाह तेरी तौफीक के बग़ैर कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होगा। ऐ अल्लाह जहन्नम से बचने वाले का बचने की तौफीक अता फरमा, जहन्नम वाले कामों से बचने की तौफीक अता फरमा, मग़फ़िरत वाले जन्नत वाले काम करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह गुस्से को काबू में करने की तौफीक अता फरमा दे, खुशहाली में, तंगदस्ती में, तेरे रास्ते में खर्च करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह लोगों को, बंदों और बंदियों को माफ़ करने की हिम्मत और हौसला अता फरमा, नेक काम करने की तौफीक अता फरमा, सच्ची तौबा की तौफीक अता फरमा, बीमारों को शिफा अता फरमा, हाजतमंदों की हाजतों को पूरा फरमा। ऐ अल्लाह मस्जिद अक्सा की हिफाजत फरमा, हरमैन शरीफैन की हिफाजत फरमा, पूरे आलम की मस्जिदों की, मदरसों की, ऐ अल्लाह इस्लामी मरकज़ों की हिफाजत फरमा, तमाम ईमान वालों और ईमान वालियों की जान की, माल की, इज्जत की, आबरू की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह मस्जिद अक्सा की हिफाजत के लिए जो जानी कुर्बानियाँ, माली कुर्बानियाँ पेश कर रहे हैं, उन मुजाहिदीन की मदद फरमा, गैब से नुसरत फरमा, हिमायत फरमा।
ऐ अल्लाह ज़ालिम यहूदियों को उनके हामियों को तबाह और बर्बाद कर दे। ऐ अल्लाह उनको इबरतनाक सजा अता फरमा दे। ऐ अल्लाह जिन्होंने दुआओं के लिए कहा है या लिखा है या उनका हम पर हक है या वो उम्मीद रखते हैं, ऐ अल्लाह उन सब के नेक मकासद में कामयाबी नसीब फरमा। ऐ अल्लाह जो दुनिया से जा चुके उन सबको माफ़ फरमा। हम सबको इस्लाम पर जिंदा रख, ईमान पर मौत दे, ईमान वालों के साथ हश्र फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।